हेलो गाइस, वेलकम टू द सेकंड हैंड गैरेज। तो सबसे पहले हम फ़ैन बिल चेक करेंगे कि वो कहीं से लूज़ या कट तो नहीं लगा हुआ। अगर कट और लूज़ है तो आप बेटर है पहले मैकेनिक से चेक कराएं। और अदरवाइज़ यूज़ पाउडर, एनी हाउस होल्ड पाउडर जो आप घरों में यूज़ करते हैं, ब्रांड डजेंट मैटर, कोई भी बेबी पाउडर भी चलेगा, आप उसको फ़ैन बिल्ट के ऊपर डालें। केयरफुली उसे सिर्फ फ़ैन बिल्ट के ऊपर डालें। आप ध्यान रखें कि वो कोई भी पार्ट्स के अंदर ना जाए। So you can see the result. Thank you for watching. Please like, share, subscribe and comment if you have any question.